क्या तुमने कभी सोचा यार ये तोता इंसानों की तरह बोल कैसे लेता है और मतलब कुछ भी बोल लेता है। तो देखो हमारे गले में एक लेरिंग्स नाम का पार्ट होता है जिसमें से हवा निकलती है और उस हवा को कंट्रोल करती है उसके ऊपर लगी हुई मसल, और फिर हम हमारी जीभ से और होंठों से उस हवा को यानी आवाज को शेप देते हैं और जो चाहे वो बोल पाते हैं। तोते के अंदर भी उसके गले में सिरिंग्स नाम की ऐसी सिमिलर चीज होती है जो हवा को कंट्रोल करती है, और तोते की जीभ भी दूसरे पक्षियों के मुकाबले ज्यादा फ्लेक्सिबल होती है जिससे वो आवाज को आसानी से शेप दे पाता है। पर बोलने के लिए सिर्फ इतना ही काफी नहीं है, तोते के दिमाग में सॉन्ग सिस्टम नाम का पार्ट काफी अच्छा डेवलप्ड होता है जिसकी वजह से वो सामने वाले की बोलने में नकल कर पाता है।